अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा ऑटो टेक्नीशियन। आज हमारे पास गाड़ी है निसान रोज है 2020 मॉडल। गाड़ी एक्सीडेंट हुई है, उसके बाद हमारे पास आई है। तो गाड़ी जो है ना स्कैन भी की हुई है, उसमें कोई ऐसा कोड नहीं आ रहा कि जो स्टार्टिंग के रिलेटेड हो, और गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। सलफ ले रही है गाड़ी, आप देख सकते हैं, लेकिन गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती। तो पहले तो इसकी ECM के साथ कम्युनिकेशन भी नहीं हो रही थी। वो तो इसकी जो है कम्युनिकेशन जो है मैंने करवा दी है। वायरिंग का मसला आ रहा था, वो तो होगी है कम्युनिकेशन, लेकिन उसके बावजूद गाड़ी जो है अभी भी स्टार्ट नहीं हो रही। तो गाड़ी की आप कंडीशन देख सकते हैं, एक्सीडेंट होने के बाद जो है इसी तरह हमारे पास आई है। सब कुछ आगे से खुला हुआ है। तो चेक करते हैं अभी इसका फॉल्ट जो है ना, ट्रेस करते हैं कहाँ पे है, तो क्यों गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। फिर उसके बाद जो है ना आपके साथ भी शेयर करते हैं। अच्छा, तो इसकी जो अभी जो फॉल्ट ट्रेस किया उसमें यही पता चला है कि इसका जो है ना फ्यूल नहीं आ रहा, पेट्रोल नहीं आ रहा। और ये इसकी जो मेन वायरें हैं, ये वाली और ये ग्राउंड की, ये करंट की, जिसमें करंट आना चाहिए, तो इसको करंट ही नहीं मिल रहा। तो वायरिंग ट्रेस करते हैं कहाँ पे जा रही है इसकी। यहाँ से तो जो वायर है ये पैसेंजर साइड के डोर में यहाँ पे साइड पे आ रही है इधर तक। और यहाँ से आके इसका कलर थोड़ा चेंज हो रहा है, पिंक और रेड कलर है। इससे आगे जो है ना वायरिंग की समझ नहीं आ रही है। लैपटॉप पड़ा हुआ है हमारे पास, इसका जो वायरिंग डायग्राम है वो चेक कर लेते हैं कहाँ कहाँ से वायरिंग आ रही है, और इसकी रिले की लोकेशन कहाँ पे है, फ्यूल पंप की, सब कुछ जो है ना चेक करते हैं। तो ये इसका मैं चेसिस नंबर यहाँ पे डाल दिया इसके वायरिंग डायग्राम के लिए। तो इसका जो है बिना ECM का जो वायरिंग डायग्राम है हमने वो चेक करना है। ये आगे जिसका पावर ट्रेन मैनेजमेंट ECM कंट्रोल, तो इसका जो है यहाँ से वायरिंग डायग्राम हमने देख लेना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्यूल पंप रिले की वायर बता रहे हैं 18 नंबर, पिंक कलर की वायर है। तो ये आगे से जा रही है 6 नंबर में। छः नंबर से होके जो है ना फिर आगे को जा रही है 7 नंबर। अगला पेज इसका चेक करते हैं। तो फिर इधर जो है ना 7 नंबर में जो है ना आ गई है वायर यहाँ से अगले पेज पे। तो फिर 7 नंबर से जो है ना होते हुए ये जो पिंक कलर की वायर है यहाँ पे आ रही है। कौन सा मॉड्यूल है ये IPDM है। IPDM यानी कि फ्यूज़ बक्सा, जो रिले बॉक्स होता है, फ्यूज़ बॉक्स वो जो बाहर लगा होता है बैटरी के साथ, उसमें जा रही है। यहाँ पे आके इसमें जो बनती है 76 नंबर वायर बन रही है इसके अंदर, यानी कि इसकी फ्यूल पंप की रिले लगी हुई है। तो ये ECM से सिग्नल इसको जाना है, तो फिर रिले ने ऑन होना है। ये इसका 20 नंबर का फ्यूज़ लगा हुआ है, और ये वाइट कलर की वायर जो है ये जा रही है यहाँ से 10 नंबर। नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, 10 नंबर चेक कर लेते हैं। तो ये 10 नंबर आ गया, यहाँ से नीचे जा रही है 10 नंबर। आगे आके फिर उसका कलर चेंज हो रहा है, वाइट से जो है ना पर्पल और रेड हो रहा है। फिर उससे आगे जाके पर्पल और ग्रे हो रहा है। फिर पर्पल और ग्रे जो है सीधा जाके हमारा फ्यूल पंप को, यहाँ पे जो है ना पर्पल और ग्रे कलर ही बन रहा है हमारा, मोटी वायर है ये आगे सीधा हमारा फ्यूल पंप को। तो इसकी वायरिंग चेक कर लेते हैं जैसे जैसे डायग्राम में दिखाई है। तो इसकी मैं वायरिंग चेक करता हूँ, देखता हूँ कहाँ से जो है ना फॉल्ट मिलता है। अच्छा, तो जो वायरिंग डायग्राम के हिसाब से मैंने इसकी वायरिंग चेक कर ली है सारी। ये इसका IPDM है जिसमें फ्यूल पंप की रिले लगी हुई है। ये 20 एम्पेयर का फ्यूज़ लगा हुआ है फ्यूल पंप का। और ये जो वाइट कलर की वायर उसमें दिखा रहा है, ये सीधी जो है ना फ्यूल पंप को जा रही है पीछे फ्यूल टैंक में।
और जो पिंक कलर की वायर है वो यहाँ पे आ रही है ECM से। ये ECM से जो पिंक कलर की वायर है, ये ब्लैक फिश है, मतलब ब्लैक कलर का ग्रिप है। ये एक छोटा ब्लैक है और एक ये बड़ा ब्लैक ग्रिप है। तो ये जो बड़ा जो है ना ब्लैक कलर का ग्रिप है, इसमें से ये वाली वायर बन रही है। देख सकते हैं ये पिंक कलर की वायर है। अगर ग्रिप को आप ऐसे पकड़ेंगे तो ये वाली दूसरी लाइन में 1 2 3 4 और 5 नंबर वायर। अगर यहाँ से बारीक पिनों से शुरू करें तो 3 नंबर वायर बनती है। ये वाली वायर है, यहाँ से इसकी मैंने कंटिन्यूटी यहाँ से तार को ग्राउंड दे के यहाँ तक चेक की है। कंटिन्यूटी नहीं बोल रही है, तार यहाँ से कहीं से टूटी हुई है बीच में से। इस वाइट कलर की वायर को भी मैंने ग्राउंड दे के पीछे तक फ्यूल टैंक तक चेक कर ली है, तो इसकी कंटिन्यूटी सही बोल रही है, यानी कि ये वायर हमारी सही है। ये ECM से जो है ना इसको सिग्नल ही नहीं आ रहा क्योंकि तार ही बीच में से टूटी हुई है कहीं से। यहाँ से वायरिंग मुझे ख़राब लग रही है इसकी, क्योंकि गाड़ी ये काफ़ी एक्सीडेंट हुई है। रेडिएटर वगैरह कंडेंसर ये वाला इसका गार्डर सा चेंज हुआ है। यहाँ पे जिसका जनरेटर लगा वो भी टूट गया था। तो इसकी भी ये वायर देखते हैं कहाँ से टूटी है। यहीं पे इसकी ज़्यादा वायरिंग नहीं है, यहाँ से सामने से ही जा रही है, यहाँ से होते हुए यहाँ पे। तो इसी को जो है ना चेक करेंगे कहाँ पे जो है ना वायर टूटी है। तो वायर को सही करके फिर ECMS के साथ कनेक्ट करके गाड़ी को सलाम मार के स्टार्ट करके चेक करते हैं। अच्छा, तो ये जो है ना वायरिंग यहाँ से आप देख सकते हैं सारी कटी हुई है, काफ़ी सारी वायरें कटी हुई हैं। तो गाड़ी जो है काफ़ी ज़ोर की हिट हुई है। ये वो वायर है जो ECM से जो है ना हाई PDM में जा रही है, ECM रिले की। और ये काफ़ी सारी और भी वायरें ख़राब हैं, जिसकी वजह से वो ECM में जो है ना कोड भी आ रहे थे एक्सीलेटर पैडल वगैरह के। तो गाड़ी की जो वायरिंग है ना काफ़ी यहाँ तक गाड़ी हिट हुई है, तो वायरिंग वगैरह कट गई। इसी वजह से मैंने जो है ना इसका ECM सबसे पहले खोल के देखा, क्योंकि ये वायरिंग ECM की पिछली साइड पे लगी हुई है, लेकिन ECM जो है ना इसका बच गया और वायरिंग जो है काफ़ी ख़राब हो गई है। ECM मैंने इसीलिए खोला था क्योंकि जो ECM का कवर है वो भी काफ़ी टेढ़ा हुआ था, इसलिए मैंने डायरेक्ट पहले ECM खोल के देखा कहीं ECM ख़राब तो नहीं। लेकिन ECM को जो बोर्ड है वो बिल्कुल सही है, सिर्फ कवर वगैरह ही जो है ना वो टूटे थे। तो अभी इसकी वायरिंग में सही करके लगा के फिर गाड़ी को जो है ना स्टार्ट करके आपको जो है चेक कराता हूँ। अच्छा, तो जो है ना फिटिंग हमने आर्जी तौर पे कर ली है, कंप्यूटर वगैरह वायरिंग भी जोड़ दी है। तो बस जाके सलाम मारते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं, फिर उसके बाद जो है मैं इसकी प्रॉपर फिटिंग शुरू करूँगा। तो गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो गाड़ी जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट हो गई। थोड़ी मिसिंग वगैरह कर रही है, अभी काफ़ी टाइम से खड़ी थी। इसके प्लग वगैरह खोल के कोयले में चेक करूँगा। गाड़ी में पानी वगैरह भी नहीं है, तो गाड़ी को जो है ना बाद में जो है ना फिर प्रॉपर इसको जो है चेक करूँगा। तो अभी जो है गाड़ी बिल्कुल जो है स्टार्टिंग इसकी जो है सही होगी, गाड़ी जो है स्टार्ट हो रही है। उस बाकी इसमें भी मिस फायर है वो हम चेक करेंगे। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।